हेलो एवरीवन, टुडे वी विल लर्न चैप्टर शिबू द शिप। डिटेल स्टोरी ऑफ शिबू द शिबू एंड व्हाट हैपन्स व्हेन शी लॉसेस हर स्पेशल बैल। स्टोरी में शिबू जो कि एक भेड़ है उसके साथ देखते हैं कि जब उसकी स्पेशल बैल खो जाती है तब वो उसको कैसा फील होता है। शिबू वॉज अ शीप। वन डे शी फॉट अ बैल। शी थॉट टू हर सेल्फ, वाओ व्हाट अ टिंगल जिंगल बैल, I will wear it. शिबू was a sheep. शिबू एक भेड़ थी जिसको एक दिन एक बैल मिलती है और वो अपने आप से कहती है, वाओ कितनी प्यारी, कितनी टिंगल जिंगल अच्छी बजने वाली बैल है, I will wear it. मैं इसको पहन लेती हूँ। She hang it around her neck और वो उसको अपने गले में हैंग कर लेती है। Seeing the bell, her friend said, शिबू what a lovely bell you have. और उसके दोस्त उसकी बैल को देखकर उसकी बहुत तारीफ करते हैं और उसको कहते हैं कि यह कितनी सुंदर बैल है। वन इवनिंग शिबू वॉज ग्रेजिंग इन द फील्ड। इट वॉज डार्क। सडनली शी रियलाइज दैट शी हैड लॉस्ट हर बैल। शी कैरीड क्राइड एंड क्राइड। एक दिन शाम को जब वो घास चर रही होती है तो उसको ऐसा महसूस होता है, उसको अचानक से ऐसा फील होता है कि उसने अपनी बैल को खो दिया है और वह रोने लगती है। हर फ्रेंड्स आस्क्ड व्हाट्स द मैटर शिबू। उसके दोस्त पूछते हैं कि शिबू क्या मामला है। आई हैव लॉस्ट माई बैल, शी आंसर्ड। शिबू को आंसर करती है कि मैंने अपनी बैल को खो दिया है। Everybody felt bad. सबको बहुत बुरा लगता है। One of them said, Why don't you ask जुगनू the firefly for help? वो कहते हैं कि तुम जुगनू से help क्यों नहीं ले लेती हो। He will definitely help you. वो तुम्हारी ज़रूर सहायता करेंगे। The other sheep said, दूसरी भेड़ कहती है, Yes, he glows like an electric bulb at night. हाँ, वो रात को एक बल्ब की तरह जलते हैं। शिबू thought for a while and then went to go to जुगनू। और शिबू कुछ समय के लिए सोचती है और आखिरकार वो जुगनू के पास चली जाती है। हाय जुगनू, कैन यू हेल्प मी फाइंड माय टिंगल जिंगल बैल, इट इज़ अ डार्क एवरीवेयर, आस्क्ड शिबू। और वो पूछती है कि क्या तुम मेरी हेल्प करोगे। जुगनू से पूछती है वो कि क्या तुम मेरी हेल्प करोगे। इट इज़ अ डार्क एवरीवेयर, आस्क्ड द शिबू। चारों तरफ अंधेरा छाया हुआ है तो क्या तुम मेरी सहायता करोगे। जुगनू नॉडेड हिज हेड। जुगनू अपना सिर हिलाता है। बट आई नीड मोर लाइट, पर मुझे ज़्यादा लाइट की ज़रूरत होगी। वेट ही सेड एंड वेंट अवे, और वह वहाँ से चला जाता है। जुगनू कम बैक मैनी फायर फ्लाइज, इट लुक एट इज इफ़ द सन वॉज शाइनिंग इन द नाइट। और जुगनू जब वापस आता है तो वो अपने साथ बहुत सारे फायर फ्लाइज को लेकर आता है और तब ऐसा लगता है कि जैसे दिन में ही सूर्य निकल आया हो, रात में ही सूर्य निकल आया हो। ऑल द शीप एंड फायर फ्लाई सर्च फॉर द बैल। सारी भेड़े और जुगनू उस बैल को ढूंढने में लग जाते हैं। दे सर्च लेफ्ट एंड राइट, वो लेफ्ट एंड राइट सर्च करते हैं। दे सर्च अप एंड डाउन, वो अप एंड डाउन सर्च करते हैं। फाइनली दे फाउंड इट नियर अ श्रब, और उन्हें आखिरकार एक झाड़ी के पास वो बैल मिल जाती है। ऑन सीइंग द बैल शिबू वॉज ओवरजॉयड। अपनी बैल को देख कर शिबू बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है एंड थैंक टू जुगनू और उसके दोस्तों को धन्यवाद करती है।